जब आपकी हड्डी टूट जाती है तो डॉक्टर उसके ऊपर प्लास्टर लगा देते हैं। लेकिन यह प्लास्टर काम कैसे करता है, चलो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले अभी आपका हाथ बिल्कुल सही सलामत है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो देखो, प्लास्टर लगाने से पहले डॉक्टर टूटे हुए हिस्सों को सीधा कर लेते हैं। फिर उस जगह पर एक प्लास्टर लपेटा जाता है ताकि हड्डियां हिल डुल ना सके। इसके बाद टूटे हुए स्थान पर एक नरम हड्डी जैसी चीज बनती है जो हड्डी को एक साथ रखने में मदद करती है। फिर कुछ खास कोशिकाएं नए ऊतक बनाना शुरू कर देती हैं, जिससे टूटी हुई हड्डियां आपस में जुड़ने लगती हैं और वह फिर से पहले की तरह बिल्कुल ठीक हो जाती।